हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ही होंगे। आज की इस वीडियो में आपको हैरान करने वाली बात यह है कि आप जब छींकते हैं तो आपका जो सारे बॉडी पार्ट्स है वो काम करना बंद कर देते हैं, यानी फिर से रीस्टार्ट होते हैं। मतलब जैसे भी आप उस वक्त के लिए आप रिलैक्स हो जाते हैं, यहाँ तक कि आपका हार्ट भी काम करना बंद कर देता है, यानी पंपिंग करना बंद कर देता है। आप खुशकिस्मत हो, आप मिठाई खाइए कि आपका जो हार्ट है फिर से रिस्टार्ट हो रहा है, आपका ज़िंदगी नई ज़िंदगी स्टार्ट हो रहा है। तो कैसा लगा आपको साइंस फैक्ट? प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।